हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू सुंबुल का किचन। आज हमारे किचन में बन रही है क्रिस्पी चिकन विंग्स। इसके लिए हमने सबसे पहले इसमें सिरका और नमक, मैंने बिल्कुल थोड़ा सा नमक लिया है, इसमें ऐड करना है। और ये सिरका मैंने लिया है तकरीबन 1 टीस्पून, और इसमें ऐड करके इसको मिक्स कर देना है अच्छी तरह और रख देना है आधे घंटे के लिए। देखिए व्यूअर्स, विंग्स को हमने अच्छी तरह धो लिया है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, काली मिर्ची डाल देंगे 1 टीस्पून, और 1 टीस्पून हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्चों का पाउडर। और इसके अंदर इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके ये जो सारी विंग्स हैं इसके अंदर हम ऐड करके इसको अच्छी तरह मसाले में लगा लेंगे। ये तकरीबन 1 किलो विंग्स हैं जो हम बना रहे हैं। अब इसको हम अच्छी तरह इसमें मसाले को लगाकर तकरीबन रख देंगे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके। देखिए व्यूअर्स, हमारे विंग्स मैरिनेट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप कॉर्नफ्लोर और 1 कप इसमें डालेंगे हम मैदा, और इसमें डालेंगे काली मिर्चें का पाउडर, लाल पिसी मिर्चों का पाउडर और नमक। और इसको अच्छी तरह हम कर देंगे मिक्स। इसको हमें करना है अच्छी तरह मिक्स। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसको मिक्स करने के बाद अब हम इसको अंदर लगाएंगे। ये बॉडी इस तरह हम ये सब कुछ लगा लेंगे इसके अंदर लगा लेंगे और यहाँ रखते जाएंगे। देखें, इस पे हमने सारा ये लगा लिया है मैदा और कॉर्नफ्लोर। अब ये पानी जो है हम इसमें ऐड कर देंगे, जो हमारा मसाला था जिसमें हमने मैरिनेट करके रखा था सारा सामान। मैरिनेट करके रख देंगे और इसको इसके अंदर डालते रहेंगे। इसके अंदर डाला, ऐसे करा, ज़्यादा देर नहीं रखना है। फिर इसके अंदर ये कोट लगाया हमने, इसके अंदर ये कोट लगाया और इसको अच्छी तरह हम झाड़ लेंगे। देखें कितने अच्छे हमारे क्रम्स तैयार हुए हैं इसके अंदर, और हम इसमें डीप फ्राई कर देंगे। इसको निकालेंगे। देखिए व्यूअर्स, हमारे क्रिस्पी चिकन विंग्स अब फ्राई होने लगे हैं। जैसे ये फ्राई होंगे फिर हम आपको इसको पलट के दिखाएंगे। देखिए व्यूअर्स, तकरीबन 7 से 8 मिनट तक हमने इसको फ्राई किया है। अब हम इसको निकाल रहे हैं। तो निकाल के हम एक ठंडे में रख लेंगे। और ये बहुत क्रिस्पी फ्राई हुए हैं, मैं आपको दिखा दूँ। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे फ्राई हुए हैं। दिखा दूँ। देखिए व्यूअर्स, हमारे क्रिस्पी चिकन विंग्स तैयार हो गए हैं और ये बहुत इजी एंड सिंपल रेसिपी है। आप घर में ज़रूर ट्राई करें और बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाएं इससे। ये बहुत मज़े के होते हैं, बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और हाँ, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मैंने ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है, ये आप लोगों को कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।